इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देख कर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. Offlosed SM oral suspension is given to children for the treatment of bacterial infections of the teeth, lungs, gastrointestinal tract, urinary tract, and genital tract. इस दवा को संक्रमित रक्त मिश्रिद डायरिया, यानि की, दस्त, और, peritonitis जैसे, गंभीर infection के लिए empirical antibiotic के रूप में भी दिया जाता है. Give offlosed SM oral suspension to your child orally, preferably at a fixed time, either before or after meals. अगर आपके बच्चे पेट में परेशानी हो जाती है, तो इसे भूजन देना पसंद करें. आम तोर पर, यह दवा दिन में दो बार, सुबह और, शाम को लेने की सलाह दी जाती है. यदि आपका बच्चा सेवन के 30 मिनिट के भीतर उल्टी करता है, तो उसी खुराक को दोहराएं लेकिन अगली खुराक का समय होने पर दोहरी खुराक न दे. डॉक्टर दोहरा निर्धारित खुराक समय और तरीका कभी न बदले क्यूंकि यह संक्रमन के प्रकार और गंभीरता आपके बच्चे की आयू और शरीर के वजन पर निर्भर करते हैं. कुछ मामलों में इस दवा से मिचली आना, उल्टी, वजन घटना, धातु जैसा स्वाद, सिर्दर्ड, भूक में कमी, पेट में एठन और तवचा पर हलके लाल चिकते जैसे कुछ मामूली और अस्थाई साइड एफेक्ट होते हैं. ये साइड एफेक्ट अस्थाई होते हैं, और जब आपके बच्चे को दवा की आदत पर जाती हैं, तो ये अपने आप कम हो जाते हैं. यदि दुश्प्रभाव बने रहते हैं या इससे आपके बच्चे को परेशानी होने लगी है, तो बिना देरी किये अपने बच्चे के डॉक्टर से परामर्श लें. अपने बच्चे के डॉक्टर को अपने बच्चे का पूरा मेडिकल इतिहास बताएं, जिसमें पहले हुई अलजी का कोई मामला, हिरदै संबंधी समस्या, लिवर की खराबी और केड़नी की खराबी आदी शामिल हैं. यह जानकारी खुराक में बदलाव और आपके बच्चे के समग्र इलाज की योजना बनाने के लिए महत्वपूर्ण है. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें। और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। झाल गदाए हुआ है जोदिय को झाल